नशेड़िया हो गया। और जो जंगल का राजा कहलाता था वो इतना गुलाम बन गया, उतना गुलाम बन गया कि इस होटल के पास ही बैठा रहता, पानी पी के उस टंकी के पास ही। उसकी ताकत, उसकी आइडेंटिटी को वो भूल गया और वो जंगल का राजा जो कहलाता था वो गुलाम बन गया। और पूरे बाजार में और आसपास मार्केट में ये बात फैलाई कि उस होटल पे खाना खाना जाते हैं तो शेर दिखने मिलता है। और उस बात के आधार पे उस मालिक की, उस व्यापारी की दुकान, इसकी होटल इतनी शानदार चल गई क्योंकि वहां पर कोई खाने गया, छोटा बच्चा था साथ में, बच्चे ने शेर देखा, वो पैंतर देखा और जाके उसकी स्कूल में बोला कि मैं कल खाना खाने गई थी मेरे पापा के साथ, मम्मी के साथ और मैंने शेर देखा। उस कक्षा के अंदर 30-40 बच्चे थे, सब